जब एक अमीर और स्टाइलिश पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर की मालकिन इंडिया के पुराने और जर्जर हेलीकॉप्टर को देखती है तो वह जोर जोर से हंसने लगती है। तब इंडियन महिला को बहुत गुस्सा आता है तो वह चुपचाप से हेलीकॉप्टर में बैठकर पूरी रफ्तार से अपने गैराज में चली जाती है। हेलीकॉप्टर के पुर्जे टाइट करती है और उस पर वेल्डिंग और शीशे भी लगाती है। कुछ ही दिनों में इंडियन लड़की हेलीकॉप्टर को ब्रांडेड हेलीकॉप्टर में बदल देती है। फिर वह पाकिस्तानी मालकिन को हेलीकॉप्टर रेस का चैलेंज देती है। रेस स्टार्ट होती है तो पहले इंडियन हेलीकॉप्टर उड़ता है, फिर पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर भी उड़ता है। दोनों हेलीकॉप्टर आसमान की ऊंचाई में रेस लगाते हैं। कभी पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर आगे होता है तो कभी इंडियन। दोनों हेलीकॉप्टर में ताबड़तोड़ रेस होती है, लेकिन मौसम खराब होने के कारण दोनों हेलीकॉप्टर अपना बैलेंस खो देते हैं। फिर दोनों हेलीकॉप्टर को नीचे उतरना पड़ता है। अब जीत का फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तानी हेलीकॉप्टर को जिताने वाले कमेंट करें और इंडियन हेलीकॉप्टर को जिताने वाले लाइक और सब्सक्राइब करें। देखते हैं किसमें कितना है दम।